हेलो फ्रेंड, मेरा नाम राजिंदर सिंह है और आप देख रहे हैं मेरा हर्ष फैंसी फिश एक्वेरियम चैनल। आज का जो टॉपिक है वो जावा बर्ड्स के ऊपर है। कुछ लोगों का कहना है कि जावा बर्ड्स ब्रीड नहीं कर पाती है, अच्छी तरह से ब्रीड नहीं हो पाती है और एगले में प्रॉब्लम होती है। तो फ्रेंड, ये सब लोगों का मानना गलत है। मैं ये सारी वीडियो आपको लेकर आ रहा हूँ और स्टेप बाय स्टेप एक एक करके वीडियो में आपको दिखलाऊंगा कि जावा बर्ड्स की ब्रीडिंग बहुत अच्छी होती है। आप बहुत अच्छा इसमें इसकी प्रोडक्शन भी बहुत अच्छी है फ्रेंड। असल में फ्रेंड, मैं जावा के 3 पेयर लेके आया था, जिसमें कि 2 ब्लैक थे पेयर और एक वाइट। और जैसे मैं लेकर आया था उसके 5-6 दिन बाद तीनों ने ब्रीड करी थी। एक पेयर ने, जो ग्रे पेयर था, उसने 3 एग दिए थे और दूसरा जो पेयर था उसने 7 एग दिए थे और एक ये वाला वाइट है जिसने 5 एग दिए थे। जिसने 3 एग दिए थे उसके एग अनफर्टाइल हो गए थे फ्रेंड, क्योंकि लाने के बाद मैंने कोर्स कराया था। कोर्स में एल्बेंडाजोल दी थी, जिस वजह से उनके एग जो है अनफर्टाइल हो गए थे। और दूसरा जो पेयर था ग्रे का, उसने 7 अंडे दिए थे, जिसमें कि 2 चिक्स निकल आए थे, बाकी के 5 एग बेकार हो गए थे। और फ्रेंड, ये वाइट वाला जो पेयर है, इसमें 5 एग दिए थे, जिसमें कि 3 जो है फर्टाइल हो गए थे एग और 2 अनफर्टाइल हो गए थे। ये देख रहे होंगे फ्रेंड, वाइट पेयर का जो चिक्स एक निकल आया है, एक बच्चा निकला है जो जिसका कलर ब्लैक है। हो सकता है ये ब्लैक में जाएगा। अभी इसकी चोंच भी जो है ब्लैक है। वाइट बाद में जैसे मोल्टिंग का टाइम आएगा, जैसे जैसे आगे टाइम बीतता रहेगा, वैसे इसकी जो चोंच है वो रेड होती रहेगी और अपने कलर ये ग्रे में आ जाएगा। बहुत प्यारा, बहुत सुंदर कलर निकल के आएगा। और जो दूसरा पेयर था जिसके नीचे 2 चिक्स थे, अब असल में अभी ठंड पड़ रही है काफ़ी, तो मैंने इनकी केज जो है वो बजरी तोतों के रूम में रख दिए थे, जिस वजह से उस रूम में थोड़ा सा अंधेरा था और जो है दूसरा पेयर जो बच्चों को फीडिंग नहीं करा पाया, तो इस चक्कर में दोनों बच्चे उसके ख़त्म हो गए। तो फ्रेंड, ये सब लगा रहता है छोटा मोटा, तो सब कुछ हमारी ही अपनी गलतियां होती हैं जिससे हमें प्रोडक्शन में कमी आती है, प्रोडक्शन नहीं ले पाते हैं। तो फ्रेंड, ये सब चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखें। फ्रेंड, जावा बर्ड्स जो है आपके 4 से लेके और 8 अंडे तक देती है और इसके चिक्स कितने निकलते हैं वो आप पे डिपेंड करता है, आप क्या खिला रहे हैं इनको और कितना कैल्शियम मल्टीविटामिन दे रहे हैं इनको। जावा बर्ड्स की जो एग हैचिंग का टाइम है फ्रेंड, वो आपका 20 दिन का है। आपका, लोग कहने को चाहे 15 दिन 16 दिन कह दें, लेकिन इसमें 18 से, मैं समझता हूँ 18 से लेकर 23 दिन तक उसके बच्चे निकल जाते हैं। और निकलने के बाद एक महीने के अपनी मटकी या बॉक्स जो भी आपने लगाया है अपने नेस्ट से बाहर आ जाते हैं फ्रेंड। असल में फ्रेंड, ये बर्ड्स एक इंडोनेशियन है और इंडोनेशिया के अंदर एक जावा आइलैंड है, काफ़ी सुंदर है। और जावा आइलैंड के नाम से ही इस बर्ड्स का नाम जावा नाम रखा गया है। स्पायरो तो हर देश में होती है, लेकिन वहाँ की ये स्पायरो नाम रखा गया है। काफ़ी अच्छे फॉरेस्ट हैं, बहुत अच्छा है। उस फॉरेस्ट के नाम से ही इसका जावा बर्ड्स रखा है। लोग बोलते हैं जावा को धान यानी चावल का जो पूरा चावल होता है वो ज़्यादा पसंद है, क्योंकि इंडोनेशिया में धान की फसल सबसे ज़्यादा होती है, तराई इलाका है और वहाँ के हिसाब से ये मैच्योर्ड है। वैसे तो फ्रेंड ये इंडोनेशियन है, लेकिन इसका जो स्वभाव होता है बहुत ज़्यादा फ्रैंकली होता है। इसको बचपन से ही लोग पालते हैं, हैंड फीड कराते हैं और बहुत जल्दी ये हैंड टैम हो जाता है। और लोगों के साथ जो इसका स्वभाव होता है फ्रेंड, वो बहुत ज़्यादा फ्रैंकली हो जाता है। और फ्रेंड, ये बहुत ज़्यादा गुस्सेदार बर्ड्स है,
जो अपना मोल्टिंग का टाइम आता है और ब्रीडिंग सीजन के टाइम में बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होते हैं, बहुत ज़्यादा झगड़ा आपस में करते हैं। जब इनका पेयर लग जाता है तो अपने पेयर के पास में आप दूसरे किसी बर्ड्स को नहीं आने देते हैं, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होके उसको हानि पहुंचाने की क्षमता भी रखते हैं फ्रेंड। वैसे तो इसके दो ही कलर होते हैं ओरिजिनल, एक वाइट और एक ग्रे। और हम लोग आपस में इसकी पेयरिंग कर कर गोल्ड, सिल्वर, पाइट और मल्टी कलर में भी बना देते हैं इसको। तो फ्रेंड ये सब जो कलर निकलते हैं इसको हम ही लोग बनाते हैं। वैसे तो दो ही कलर हैं इसके। मार्केट के अंदर ग्रे जावा की जो कॉस्ट होती है वो कम होती है, वो आपको 800 से लेके और 1500 रुपये तक आपको मिलता है। और वाइट जावा जो है आपका थोड़ा सा महंगा रहता है, वो 1200 से लेके 2000 रुपये तक रहता है। इसके बाद देखिए हर मार्केट का अपना प्राइस अलग है, हर सेशन अलग अलग है। तो फ्रेंड ये आप कुछ अगर पेयर आप बनाकर कुछ कॉलोनी में आप डाल दें तो उससे आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ होगा। इसकी प्रोडक्शन अच्छी है, प्रोडक्शन ख़राब नहीं है। आप कोशिश करिए तो बहुत ज़्यादा पॉसिबल है कि आप बहुत अच्छी ब्रीडर बन सकते हैं फ्रेंड। और हाँ, इसको आप जब आप ब्रीडिंग केज देंगे तो इसका केज जो है आपको ऐसी जगह रखना पड़ेगा जहाँ पे लोगों का आगमन ना हो, थोड़ा सेपरेट हो, वो अपने आप को प्राइवेसी महसूस करे। और प्राइवेसी महसूस करने के बाद मतलब वो अपनी ब्रीडिंग अच्छी करेगी। अगर आप ऐसी जगह कहीं केज रख देते हैं जहाँ से लोगों का आना जाना हो तो उसको डिस्टर्ब होगा। और दूसरी बात, एक ये अहम बात है कि रात के टाइम में शाम के टाइम से कोशिश करिए कि इनका दाना पानी जो भी है आपको निकालना है तो निकालिए, अगर रखना है तो रखिए। अगर मैं समझता हूँ कि अगर आप निकाल लेते हैं दाना पानी तो ज़्यादा बेहतर है। और इवनिंग में आपको ये सारा काम करना है, रात में आपको कोई डिस्टर्ब नहीं करना है। अगर रात में यदि आप डिस्टर्ब करते हैं तो अगर जैसे फीमेल अंडो एग ले करती है, एग पे फिर वो नहीं बैठेगी। रात में अगर आपने डिस्टर्ब करा तो वो एग पे नहीं बैठेगी, सुबह को बैठेगी, जिस वजह से आपका एग कुछ घंटे के बाद जो है वो ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। फ्रेंड मैं जहाँ तक समझता हूँ, जैसे जावा स्पायरो है वो बहुत अच्छी बर्ड है और इसको हर मौसम में इसको क्षमता है हर चीज़ से टक्कर लेने की। क्योंकि अभी मैंने देखी है कि काफ़ी ठंड थी, ये मेरे केज बाहर रहे और कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई इनको। और काफ़ी मैं समझता हूँ कि अच्छी बर्ड से आपको पालना चाहिए। इसमें बीमारी लगने के बहुत कम चांस होते हैं। जैसे अक्सर बजी में मैंने देखा है ज़्यादा गर्मी में वो परेशान होता है, ज़्यादा सर्दी में परेशान होता है। तो ये अपने आप को एडजस्ट कर लेता है मौसम के हिसाब से, ज़्यादा कोई हानि नहीं होती है इसमें। बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है चंद बातों का कि इसको डायरेक्ट हवा ना लगे बाहर की। अगर बरसात की या कोई ठंडी हवा लगती है तब तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, लेकिन ये अपने आप को हर हर मौसम में सरवाइव करने के काबिल है। और फ्रेंड ब्रीडिंग सीज़न जब आएगा, इसका ब्रीडिंग सीज़न आने पर इसकी मटकी आप दे दें इसको। मटकी ज़्यादा बेहतर है, अगर बॉक्स देना चाहें तो आप बॉक्स दे सकते हैं। और जब ये अपने मैटिंग शुरू कर दें तो उसके बाद जो है आप कहीं से जो सूखी घास होती है वो सूखी घास आपको तोड़कर मतलब छोटे छोटे टुकड़े आपको डालकर इसके केज में रख देना है। ये अपनी नेस्टिंग शुरू कर देगी तो आपको लगने लगेगा कि हाँ ये ब्रीडिंग के परफेक्ट हो चुकी है। और उसी टाइम से आप जब ये नेस्टिंग शुरू कर देगी तब आपको इसकी खास बातों का ध्यान रखना है कि आपको जैसे कटल बोन फिश है या कैल्शियम है, इस चीज़ का आपको उसको परफेक्ट जो है आपको फूड में आपको देना है। मल्टीविटामिन्स आपको देना है। ये आपको 7 दिन जो है रेगुलर देना ही है। मतलब मैंने एक चीज़ और ट्राई करी है कि ये सॉफ्ट फूड पे कम ध्यान जाता है और सीड्स पे ज़्यादा ध्यान देती है। और सीड्स में आपको ज़रूर मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ जल्दी, जो इसकी सीड्स कैसे तैयार होती है, क्या सीड्स में क्या क्या पड़ेगा, वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखा दूंगा फ्रेंड। तो ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो फ्रेंड आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई, और पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, मेरा हौसला बढ़ाइए ताकि मैं आपको वीडियो आपको नई से नई आगे ला सकूं। और हाँ फ्रेंड, सब्सक्राइब करके बेल के आगे प्रेस जरूर करिए ऑल पर, ताकि मेरी वीडियो जल्द जल्द आपको मिले।